إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین, یہ شوال کا مہینہ جو اب ختم ہونے کے قریب ہے اور ہمارے اس ملک میں شوال کے اس مہینے میں بڑی کثرت سے شادیاں ہوتی ہیں اور خاص طریقے سے اس شہر میں اس مہینے میں بڑی کثرت سے شادیاں ہوتی ہیں اور آپ بھی دیکھتے ہوں گے کہ ہر روز کہیں نہ کہیں شادی کا کوئی پروگرام ہوا کرتا ہے. اس لیے آج کے اس خطبے میں مناسب یہی معلوم ہوا کہ نکاح سے متعلق, شادی سے متعلق بعض اسلامی جو ہدایات ہیں وہ آپ کو یاد دلائی جائیں. یہ باتیں ایسی نہیں ہیں کہ آپ نے کبھی سنی نہیں ہوں گی یا آپ کو معلوم نہیں ہوئی ہوں گی, یہ سب چیزیں جو ہے پتہ ہیں, آپ نے سنی بھی ہوں گی. اور خطبے کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہوتا ہے کہ کوئی ایسی چیز بتائیں جو کسی کو معلوم نہ ہو, بلکہ خطبے میں ہمیشہ یاد دلانا ہوتا ہے, یعنی وہ چیزیں جو لوگوں کو پتہ ہیں لیکن انہیں یاد دلائی جائیں. عام طریقے سے یا تو لوگوں کے ذہنوں سے وہ چیز اوجھل ہو جاتی ہے یا عمل نہیں رہ جاتا ہے, تو ان چیزوں کی یاد دہانی کرائی جائے. اور یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم تھا کہ فذکر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم تھا کہ آپ لوگوں کو یاد دلائی, یاد دلائی. فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, کیونکہ یہ یاد دلانا, اللہ تعالیٰ نے کہا یاد دلانے کے بارے میں کہ یہ مومنین کو یہ چیز فائدہ پہنچاتی ہے, اس لیے مومنین کو یہ چیزیں یاد دلائی جانی چاہیے. اور اسی پر عمل کرتے ہوئے آج نکاح سے متعلق چند باتیں آپ کو یاد دلانے کی اس خطبے میں کوشش کی جائے گی. قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے نکاح کے تعلق سے کہ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو تم میں بغیر شادی کے ہے ان کی شادی کراؤ, ان کا نکاح کراؤ. حکم دیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَى مِنْكُمْ, الْأَيِّم عربی زبان میں کہتے ہیں جس کا نکاح نہیں ہو, جس کے پاس بیوی نہیں ہے یا اگر عورت ہے تو اس کے پاس شوہر نہیں ہے, تو اسے عربی زبان میں ایم کہا جاتا ہے. تو جو بھی ایم ہیں یعنی ان کی شادی نہیں ہوئی ہے یا شادی ہوئی تھی لیکن ابھی فی الحال ان کو اس کا شوہر نہیں ہے, عورت ہے تو شوہر نہیں ہے, شوہر ہے اور جو ہے مرد ہے تو اس کی بیوی نہیں ہے, چاہے طلاق ہو گئی ہو یا انتقال ہو گیا ہو, جو بھی شکل ہے, ہر وہ شخص جو بغیر نکاح کے ہے, اس وقت بغیر شادی کے ہے, اسے کا نکاح کراؤ. یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ اس کا نکاح کراؤ. یہ حکم
हर एक के लिए है मेरे भाई। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि इदा अताकुम मन तरदौन दीनकुम फअनकिहू औ फज़व्वजूहू व इन लम तफअलू यकुन फसादुन कबीर, कि जब तुम्हारे पास कोई ऐसा रिश्ता आता है लड़की के वालिद के ताल्लुक से, वली के ताल्लुक से, कि अगर कभी ऐसा रिश्ता आता है लड़की के लिए जिसके दीन से, जिसके अखलाक से तुम राजी हो, तुम्हें लगता है कि लड़का सही है अखलाक के लिहाज से, अपने दीन के लिहाज से, तो आपने कहा कि शादी कराओ, अपनी बेटी की शादी करा दो उससे। जो अगर ऐसा नहीं करोगे और खामखा रिश्तों में ताखीर करते रहोगे तो बड़ा फसाद होगा उसकी वजह से। तो ये मेरे भाइयों जो है दो बातें थी, एक कुरान की आयत और एक हदीस, और इसी की रोशनी में बातें आज आपके सामने रखी जाएंगी। ये तो हुक्म था उनके लिए जिन्हें औलिया कहा जाता है, जिनके जो है बच्चे हैं, जिनकी औलाद है, उनके ये कहा जा रहा है, औलिया से ये कहा जा रहा है कि आपके मातहत जो भी हैं आप उनका निकाह कराओ। और जो नौजवान हैं, जवान हैं, सिर्फ नौजवानी की बात नहीं, जवान हैं, उनका निकाह नहीं हुआ है या निकाह हुआ था लेकिन अभी फिलहाल उनके पास उनकी बीवी नहीं है, चाहे जो है उनके अब बीवी का इंतकाल हो गया हो या तलाक या खुला की शक्ल, जो भी अभी फिलहाल जो है उनके पास बीवी नहीं है, तो कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे नौजवानों से, यहाँ जो भी जवान हैं, कभी हम नौजवान कह लेते हैं, तो उन सबको ये समझना चाहिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे कह रहे हैं। उस चीज को महसूस करना है आप इस हदीस को जब मैं पेश करूंगा, यूं समझिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे ये बात कह रहे हैं। कहा आपने कि या माशर शबाब, उस जमाने में कहा अपने अपने सहाबा से जो उनके दरमियान थे, जो उनके पास थे, कहा या माशर शबाब, ऐ नौजवानों की जमात, या माशर शबाब, ऐ जवानों की जमात। शबाब कहते हैं जवान को, और ये कोई ज़रूरी नहीं है कि बहुत कम उम्र हो, उम्र ज़्यादा भी होती है। मर्दों के बारे में तो कहा जाता है कि मर्द तो 60 साल तक भी जवान ही रहता है। तो कहा कि या माशर शबाब जवानों की जमात, मन इस्तता मिनकुम अल्बाअ फलियतज़व्वज, तुम में से जो भी शादी करने की ताकत रखता है उसे चाहिए कि वो निकाह कर ले, शादी कर ले। ये बड़ी ताकीद के साथ आपने बात कही, जो भी शादी करने की ताकत, शादी करने की ताकत मेरे भाइयों रुपये पैसे के लिहाज से तो इस्लाम में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, किसी तरह की भी कोई शर्त नहीं है कि उसके लिए कोई बहुत ज्यादा रुपये पैसे की जरूरत हो तो ही निकाह कर सकता है। वो इस्तेताअत तो इसके अंदर आने का मसला ही नहीं है। क्यों नहीं है? उसके लिए एक हदीस आपके सामने पेश करता हूं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक मर्तबा एक सहाबी जो आपकी मजलिस में मौजूद थे, एक खातून से निकाह का मसला हुआ। थोड़ी लंबी हदीस है, उसका ये टुकड़ा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सहाबी कहते हैं कि ये खातून है जो आपसे निकाह की ख्वाहिश रखती हैं लेकिन आप जो है वो नहीं चाहते अगर आप उनसे निकाह करना, तो आप मेरा निकाह इनसे करा दीजिए, ख्वाहिश की कि मेरा निकाह करा दी, शादी मेरी करा दी। पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये बताओ हम निकाह तो करा दे लेकिन महर में क्या दोगे, महर में क्या देना है उसको? तो कहा उसने कि ये जो एजार है मेरा, एजार उसको कहते हैं जो चादर नीचे बांधी जाती है। आप जब उमरा और हज करने जाते हैं तो ये एहराम का कपड़ा जो पहनते हैं ना, जो नीचे बांधते हैं, वही एजार है मेरे। अरबी जबान में उसी को एजार कहा जाता है, जो ऊपर चादर लेते हैं उसको रिदा कहा जाता है। तो उस सहाबी ने कहा कि मेरे पास तो इस एजार के अलावा कुछ है नहीं, बस यही है जो कुछ है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा उनसे क्या फिर निकाह क्यों करोगे,
जाओ पहले कमाओ फिर निकाह करो। ये नहीं कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि इस्लाम में ये है ही नहीं कि पहले बहुत कमा लेंगे तब निकाह करेंगे तब शादी करेंगे तब कहेंगे कि निकाह की इस्तेदात हो गई। ऐसा कुछ नहीं है मामला इस्लाम में। किसी तरह का कोई खर्चा है ही नहीं इस्लाम में निकाह के लिए शादी के लिए। और ये खामखा की चीजें होती हैं जो लोगों ने रिवाज की शक्ल में अपना ली है और उसकी वजह से गैर मामूली बोझ होता है, तो उतना कमाने के लिए सोचते हैं पहले कमा लेंगे तब निकाह करेंगे। वो सारे मसाइल मेरे भाइयों इसलिए आए हैं। यहाँ देखिए वो सहाबी कह रहे मेरा निकाह करा दीजिए, उनके पास इजार के अलावा कुछ नहीं है, सिर्फ महर देने का मामला है, और ये महर भी बाद में अदा कर सकते हैं, उसमें ये गुंजाइश रखी गई। निकाह के वक्त अगर नहीं भी है तो बाद में दे सकते हैं, ये गुंजाइश उसमें रखी गई, वो महर ही है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं उस सहाबी से कि ये तुम्हारे पास सिर्फ एजार है, अगर तुमने ये एजार दे दिया महर में तो तुम घर में बैठ जाओगे, क्योंकि बाहर तो निकल नहीं सकते, नंगे हैं, नंगे बाहर नहीं निकल सकते। कहा कि लो आता ही था अजल एजार अफिल मारी जलस दफिल बही तिला एजार अलग। कहा कि अगर ये एजार दे दोगे तो घर में बैठे रहना पड़ेगा, तुम्हारे पास एजार नहीं है, घर से बाहर नहीं निकल सकते। ये हिस्सा जो है मर्दों के लिए ये क्या है, औरा है ये, यानी इसका छुपाना जरूरी होता है, इसको छुपा करके ही आदमी बाहर निकल सकता है, अगर ये भी नहीं है तो घर में बैठ जाना पड़ेगा। कहा जाओ ढूंढो, अगर तुम्हें लोहे का एक छल्ला भी मिल जाए जो है उंगली में पहनने वाली एक अंगूठी जो है जो लोहे की होती थी, कहा इल्तमिस वलव खातम मिन हदीद, इसकी कोई खास कीमत नहीं होती थी, सोने और चांदी की जो अंगूठियां होती थी उसकी थोड़ी कीमत होती थी, लेकिन इसकी कोई कीमत नहीं। कहा कि जाओ ढूंढो कुछ भी घर के अंदर मिल जाए, एक जो है छल्ला ही सही जो कि उंगली में पहनते हैं लोहे का जो है, सोने चांदी का भी नहीं, सोने चांदी की थोड़ी कीमत होती है, इसकी कोई खास कीमत नहीं। कहा यह भी मिल जाए तो मैं इस पर तुम्हारा निकाह करा दूंगा। बहुत ढूंढने पर मेरे भाइयों कुछ नहीं मिला। कुछ न मिलने से ये नहीं कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि तब तुम निकाह नहीं कर सकते। ये है वो पॉइंट जो आपसे कहना। ये नहीं कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जाओ मेरे भाई अब थोड़ा कमा लो, कमा लोगे तो उसके बाद तुम्हारा निकाह करा देंगे, तब तुम अब निकाह की जो ख्वाहिश है ना अपने मन के अंदर रखो, अभी तुम्हारा निकाह नहीं हो सकता, अब आराम से जाओ कमाओ उसके बाद आना। ये नहीं कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। आज पता नहीं कहां से हमने ये बना लिया है कि जब तक हम अपने पैरों पर खड़े नहीं हो जाएंगे तब तक निकाह नहीं। ये हमारे यहाँ उर्दू में मुहावरे में ये बात बोली जाती है, मशहूर कर दी गई है कि बच्चा जब तक अपने पैर पर खड़ा ना हो जाए तब तक उसका निकाह नहीं करेंगे, उसकी शादी नहीं करेंगे, चाहे उसकी उम्र निकलती जाए। नहीं मेरे भाइयों, कहाँ इस्लाम ये कहता है। इस्लाम तो ये कहता है कि इन यकूनु फुकरा फसौफ युग्नीहिम अल्लाह मिन फ़ज़लिही, कि अगर कोई फकीर है, फकीर से मुराद भीख मांगने वाला नहीं, अरबी में जब फकीर कहते हैं तो उससे मुराद होता है कि आदमी मोहताज है, गरीब है, उसके पास नहीं है कुछ, लेकिन वो भीख नहीं मांगता है, लेकिन उसके पास नहीं। कहा कि अगर कोई शख्स ऐसा है जो फकीर है, मोहताज है, कुछ नहीं है, तो इसी निकाह की बरकत से अल्लाह ताला उसे गनी भी कर देगा। ये अल्लाह ताला की तरफ से चीज। तो सिर्फ इस वजह से कि अभी हम कमा नहीं रहे हैं, कमाएंगे तब शादी करेंगे, अपने पैर पर खड़े हो जाएंगे तब शादी करेंगे, ऐसा कोई इस्लामी तसव्वुर शादी का नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये कहा कि तुम में से जो आदमी भी निकाह की ताकत रखता है, तो इससे मुराद मेरे भाइयों ये निकाह के लंबे चौड़े खर्चे जो हमने आज बना लिए हैं, वो निकाह के लंबे चौड़े खर्चा उससे मुराद नहीं।
कहा कि फ़इन्नहु अग़ज़्ज़ु लिल्बसर, क्योंकि जब ये निकाह कर लोगे तो निगाह नीची हो जाएगी, वह अहसनु लिल्फ़रजी, और शर्मगाह की हिफाजत हो जाएगी। ये निकाह का मकसद है मेरे भाइयों। आज इतने फितने हैं, इतने फितने हैं, घर से बाहर कदम रखते ही गोया के फितनों के एक समंदर में आदमी गोता लगा रहा है। जहां जाए जहां देखे फितने ही फितने हुए। उरियानियत का फितना, बेहयाई का फितना, हर जगह ये सारे फितने उरूज में हैं। एक आदमी अपनी शर्मगाह की इबादत करेगा तो कैसे करेगा? उस जमाने में कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब ये फितने नहीं थे उरियानियत के, ये उस जमाने में कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब औरतें बाजारों में और से जो है सड़कों पर और मुख्तलिफ जो है जगहों पर, चाहे वो जो है काम करने की जगह हो या कहीं और जो है होटल्स हो या जो है समंदर के किनारे बीच का एरिया या सैरो तफरी की जगहें, जहां हर जगह पर आज उरियानियत अपना नंगा नाच दिखा रही है, ये फितने नहीं थे मेरे भाइयों? उसके बावजूद भी कहा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये शादी कर लोगे तो तुम्हारी शर्मगाह महफूज हो जाए। अरे इन सबसे बड़ा फितना तो आपके हर एक के हाथ में जो मोबाइल और इंटरनेट की शक्ल में मौजूद है। क्या कोई शख्स ये कर सकता है कि अपने बच्चों के हाथ से मोबाइल छीन ले? मेरे भाई मोबाइल में बात मत कीजिए, मोबाइल ऑफ कर दीजिए। खुतबे की हालत में ऐसे बात करना जायज़ नहीं है, तो आप मोबाइल में कैसे बात कर सकते हैं? ये फितना, ये देखिए मेरे भाइयों, ये फितने का दौर है। हर एक के हाथ में मोबाइल होता है, हर बच्चे के हाथ में मोबाइल है। अगर ये मोबाइल है मेरे भाइयों, तो आप अपने बच्चों को ऐसा नहीं कर पाएंगे कि उनके हाथ से मोबाइल छीन लें। आज मोबाइल के बगैर किसी की जिंदगी का तसव्वुर, उसके मोबाइल से इंटरनेट नहीं काट सकते आज आप नहीं कर सकते, ये चीजें नहीं मुमकिन है। तो जो हमसे हो सकता है वो तो हमें करना चाहिए कि उनका निकाह कर दे। निकाह करा देने की बरकत ये होगी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि ये निकाह शर्मगाहों की हिफाजत का एक बड़ा जरिया होगा। इसीलिए सलफ से मेरे भाइयों ये बात आती है, तारीख में जब हम पढ़ते हैं तो असलाफ में से बाज जो है ऐसे मुदर्रिस, ऐसे पढ़ाने वाले, ऐसे शेख गुजरे हुए हैं कि उनके शागिर्द उनके पास पढ़ते थे। तो एक शागिर्द की बीवी का इंतकाल हो गया। अब ये शागिर्द मेरा आज बगैर बीवी के रात गुजारेगा, तो उस जो है शेख ने अपनी बेटी को साथ में लिया और ले जा करके निकाह करके फौरन जो है उसके हवाले कर दिया कि एक रात भी इसको बगैर बीवी के ना गुजारना। ये चीज होती थी, ये जो है शक्ल होती थी, ये कैफियत हुआ करती थी मेरे भाइयों। जो कभी भी यही जो है कोशिश होनी चाहिए कि जो है जो भी शादी के लायक हो चुके हैं, उनकी उम्र हो चुकी है, उनके निकाह के लिए जल्दी की जाए ताकि उनकी शर्मगाहों की हिफाजत का एक जरिया बन जाए। वरना हम फितनों का मुकाबला तो इस वक्त न कर पा रहे हैं और करना चाहें तो ये हम कर नहीं सकते, क्योंकि ये फितने मेरे भाइयों हमारे हाथ में नहीं है। इन फितनों का कंट्रोल हमारे हाथ में नहीं, इंटरनेट की पूरी ये चीज़ें हमारे हाथ में नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते उसके बारे में। पूरे मुल्क का और पूरे समाज का, इसी तरीके से पूरी दुनिया का माहौल जो है हम उसे चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे हर कंट्रोल में ये चीज़ें नहीं है। लेकिन जो चीज़ हमारे कंट्रोल में हमारे घर की है वो क्या है? अपनी औलाद का निकाह करा दे। यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात जिक्र की है। पूरी हदीस न शरह करना मकसद था, मैंने वो हिस्सा जो बयान, जो इसका टुकड़ा बयान करना था, मैंने वो आपके सामने पेश कर दिया उस हदीस का, कि ये हुक्म है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जवानों को ये हुक्म है कि निकाह कर लो, निकाह कर लो, कि ये निकाह शर्मगाह की हिफाजत का एक बेहतरीन जरिया है।
उसके बाद आम तरीके से निकाह में ताखीर क्यों होती है, जो आजकल हमारे यहाँ बड़ी कसरत से चीज़ होती है कि निकाह में ताखीर होती है। हालांकि निकाह में ताखीर के बड़े नुकसानात हैं। मैं आज के इस खुतबे में वो नुकसानात नहीं बयान करना चाहता, वो आप में से हर कोई समझता है उस चीज़ को, लेकिन ये ताखीर होती क्यों है निकाह में, सबब क्या है उसका, क्यों लोग इतनी ताखीर कर जाते हैं। तो मेरे भाइयों, चंद उसके असबाब आज आपके आज के इस खुतबे में आपके सामने पेश करना चाहेंगे। पहली चीज़ क्या है कि जो हमारे यहाँ एक रिवाज बन गया है कि निकाह करना है, वालिदैन का एक तसव्वुर, रिश्तेदारों का एक मामला कि अगर निकाह करना है तो पहले इस निकाह में सबको अपने अरमान निकालने की एक ख्वाहिश होती। बच्चे की शादी में मुझे अपने पूरे अरमान पूरे करने हैं, और अरमानों की क्या है, एक लंबी फेहरिस्त होती है। ये एक बड़ा मसला है मेरे भाइयों, जो है हर कोई चाहता है कि मेरे अरमान पूरे हों। उसके अरमान पूरे होने के चक्कर में लड़के या लड़की की उम्र निकली जा रही है, उसका ख्याल है। क्या अरमान पूरा करना ये जरूरी है, या अपने बच्चे की और उसकी शर्मगाह की हिफाजत ये जरूरी है। अरमान पूरे करने में क्या होता है, वही रस्म और रिवाज है, वही पूरा करना है, मुझे ये करना है, मुझे ये करना है। अगर हमने दावत में इतने लोगों को नहीं बुलाया तो फिर हमारे समाज और मुआशरे में क्या हैसियत रह जाएगी। एक तसव्वुर है, एक ख्याल है जो जहनों में रहता है मेरे भाई। क्या ख्याल है ये कि हमारे इतने रिश्तेदार हैं, इतने मिलने वाले हैं, अगर हम इन सब को निकाह की दावत में, अगर हमने इन सब को वलीमे की दावत में बुलाया नहीं तो हमारे ये रिश्तेदार क्या कहेंगे। यही एक ख्याल होता है, और इसी के पेशे नज़र औलाद की शादी लेट पर लेट होती जाती है। और कभी हो भी जाए टाइम पर तो कर्जों के बोझ तले आदमी दबा हुआ रहता है। ये कैसे मेरे भाइयों अरमान है इंसान के, जो उसकी असल जिंदगी को बर्बाद कर देते हैं, या बोझ जो है उसके ऊपर ऐसा आ जाता है कि उस बोझ में ऐसा दब जाता है आदमी कि फिर निकलना मुश्किल हो जाता है। ये बात नोट कर लीजिए, आप निकाह में, शादी में, वलीमे में चाहे जितना भी खर्च कर लें और चाहे जितने लोगों को भी दावत दे दें, लोग आएंगे बहुत हो गया तो खाने की तारीफ करके चले जाएंगे और इससे ज्यादा कुछ नहीं होगा। अगर बहुत कुछ हुआ तो खाने की तारीफ कर लेंगे, उतना ही इससे लाओ कुछ कि दावत बड़ी अच्छी थी, लेकिन इसके अलावा और कुछ भी मिलने वाला नहीं है इससे मेरे भाई। वरना तो अक्सर ये होता है कि इतना सब खर्च करने के बावजूद भी कुछ न कुछ कमी लोग निकाल के चले जाते। ये खर्चे कम कीजिए, चाहे वलीमे की ही दावत क्यों ना हो। कोई बात लोग क्या समझते हैं, वलीमे की दावत है ना, खूब शान से कर, कितनी बड़ी भी दावत कर ले उसका कोई फायदा नहीं। वलीमे की दावत से शादी का मेरे भाइयों ऐसा कोई ताल्लुक नहीं है कि हमने अगर वलीमे की दावत पे बहुत खर्च कर दिया तो हमारे बच्चे की ये शादी उतनी मजबूत और उतनी पायदार हो जाएगी। ये शादी के लिए मेरे भाइयों कोई सीमेंट नहीं है कि जितना ज्यादा डाल देंगे उतनी ही ये शादी पायदार और मजबूत हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। इससे कहीं बेहतर बाज लोगों ने ये बात लिखी है कि इतना पैसा जो आप इसमें खर्च कर देते हैं, बेहतर ये है कि मामूली जो है दावत का एहतमाम करके यही पैसा बचा करके
बाद में उनकी ज़िंदगी को और बेहतर बनाने के लिए जो मदद की जा सकती है वो मदद कर। यही 3 लाख 4 लाख 5 लाख 6 लाख जो खर्च किया है ना, इसी पैसे से उसे कोई कारोबार सेट करके दे दो। उनके अगर घर की कोई परेशानी है तो परेशानी दूर कर दो, उससे रिश्ते में मजबूती आएगी। इस दावत से रिश्ते में कोई मजबूती नहीं आएगी। अगर कुछ करना है तो ऐसे कर लो। बरहाल ये एक सबब है कि हर शख्स जो शादी के मौके पर अरमान निकालना चाहता है, आरजुएं और जो ख्वाहिशें हैं वो पूरी करना चाहता है, उसकी वजह से भी शादी में बड़ी ताखीर होती है। और इसी दावत के ताल्लुक से मैंने आपसे कहा कि इतने लोगों को बुलाना है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में निकाह होते थे, शादियां होती थीं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा ना फजीलत के लिहाज से और ना किसी और चीज़ के लिहाज से कोई हो ही नहीं सकता। वो तो सबसे अफजल है और सारे इंसानों के सरदार, सारी मखलूक़ात के सरदार। लेकिन सहाबा का निकाह होता था और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत नहीं होती थी। ताज्जुब करेंगे आप, मदीने की आबादी कोई करोड़ों की आबादी नहीं थी उस वक्त, बहुत छोटी सी आबादी। यूं समझ लीजिए कि आपका वेंकटेशपुरम जो एरिया है ना, बस इतना ही जो है यही मदीने की आबादी थी। इतनी छोटी सी आबादी में, उसी मदीने में शादी हो रही है, निकाह हो रहा है और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसका इल्म भी नहीं, क्योंकि आपको दावत नहीं दी गई, बुलाया नहीं गया है आप। ये दावतें थी उस जमाने की, ये निकाह था उस जमाने का। अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु, इतने मशहूर सहाबी, उन्होंने निकाह कर लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये जो है कैसा निशान तुम्हारे इस पर? तो कहा मैंने निकाह कर लिया। आपको नहीं पता है कि उन्होंने निकाह कर लिया? इसमें यह भी नहीं था कि निकाह पढ़ाने के लिए फलां जगह से आदमी आएंगे, फलां आलिम आएंगे, फलां आलिम, कुछ भी नहीं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कोई हो सकता है? मदीने में है, वहीं पे निकाह हो रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वहां पे, लेकिन उन्होंने ये भी नहीं कहा कि चलो मैं बरकत हासिल करने के लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाता हूं, वो निकाह पढ़ाएंगे, वो भी नहीं, कुछ नहीं। जो निकाह की वो सादगी, मेरे भाइयों, बस चंद लोग जमा हुए, निकाह हो गया, वही निकाह की सादगी। हमने वो चीज़ें छोड़ करके और ये खामखा के खर्चे और उसमें फिर ये ताखीर, गैर मामूली ताखीर। दूसरी वजह जो ताखीर की मेरे भाइयों आम तरीके से होती है वो क्या है निकाह की ताखीर? वो वजह ये है कि हमने बड़ी जो है चीज़ें, एक लंबी लिस्ट और लंबी फहरिस्त हमने बना ली है कि लड़का अगर है तो उसे लड़की कैसी चाहिए, तो लड़की की सिफत क्या होनी चाहिए, उसकी बड़ी लंबी फहरिस्त बना के रख। लड़की है तो उसे लड़का कैसा चाहिए, लड़की के घर वाले हैं तो उन्हें दामाद कैसा चाहिए, उसके लिए इतनी सारी चीजें जो है लोगों ने जहन में रखी हैं और इतनी लंबी फहरिस्त है मेरे भाइयों कि ये तलाश करते करते उम्र निकलने लगती है और उस पूरी सिफत के साथ उन्हें लड़का या लड़की मिलना मुश्किल हो जाता है। एक साहब के बारे में बात ये जिक्र की गई है कि जब उनकी शादी की उम्र थी 25 साल उम्र, यानी जो है 20 पर 5 साल, उस वक्त इतने डिमांड, लड़की मुझे ऐसी चाहिए, बड़ी लंबी फहरिस्त अपने घर वालों को दे दिया कि ये जो रिश्ता तलाश कर रहे हैं तो मुझे लड़की ये चाहिए, ऐसी लड़की चाहिए। जो तलाश करते रहे नहीं मिले, 30 साल की उम्र हो गई तो उसमें से कुछ चीज़ें माइनस अब कर दी, निकाल दिया कि अगर ये नहीं रहेगा तो चलेगा, लेकिन ये तो होना चाहिए, लड़की ऐसी होनी चाहिए।
उसकी तलाश शुरू हुई, फिर भी नहीं मिली लड़की। जो उसके बाद जो है जब 35 के हुए तो कुछ और जो है चीज़ें कम कर दी कि नहीं चलो इसके बगैर भी चल जाएगा, लेकिन ये तो होना चाहिए। यहाँ तक कि जब 40 को पहुँच गए तो कहा बस लड़की चाहिए, चाहे जैसी भी हो निकाह करा दो। तो ये जो है जो शक्ल होती है आदमी की, जो लंबी फहरिस्त, ये चाहिए ये चाहिए ये चाहिए, इसकी तलाश में मेरे भाइयों जो है आदमी फिरता है, परेशान होता है, और उसकी वजह से रिश्ता जल्दी नहीं हो पाता है। मामला लड़की का भी है, लड़के का भी है, और घर वालों का भी है। कभी लड़का और लड़की दोनों अपनी जगह पर बहुत परफेक्ट होते हैं और दोनों हर तरह से जो है सच चाहते हैं कि निकाह हो जाए, लेकिन लड़की या लड़के के घर वालों का मामला होता है कि नहीं लड़का हमें ऐसा नहीं ऐसा चाहिए। लड़की की कोई डिमांड नहीं है, लड़के की वो डिमांड नहीं है, लेकिन क्या है घर वालों का, नहीं ऐसा चाहिए हमें, यही इनका मामला ऐसा है। हमने एक जो है साहब के बारे में ये भी सुना कि लड़की के घर गए थे तो सिर्फ इस वजह से कि उनकी खातिर तवाज़ों में कुछ कमी रह गई थी उनके अपने लिहाज से, वरना उनके जो लड़की वाले थे उन्होंने मेहमान नवाजी में कोई कमी नहीं की थी अपनी तरफ से, लेकिन इनके लिहाज से कमी रही, नहीं हम यहां रिश्ता नहीं कर सकते, हमारी मेहमान नवाजी में कमी। तो ये सब चीजें कहां की हैं, कहां से ये चीजें जो आई हैं। रिश्ता जितनी जल्दी हो जाए, अगर कोई रिश्ता आया है तो जितनी जल्दी हो जाए रिश्ता, अगर जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसके दीन और उसके अखलाक से मुतमईन अगर हो तो निकाह कर दो, अगर ऐसा नहीं करोगे तो फसाद बरपा होगा समाज में सोसाइटी में। जो है रिश्ता वो रिश्ता कर दो, ताखीर मत करो। इस ताखीर की जो है वजह से बड़ी परेशानियां समाज के अंदर मौजूद है। आज हमारे बहुत सारे भाई व्हाट्सएप पर मुख्तलिफ जो है जगहों पर इस तरह के जो है ट्रेंड चलाते रहते हैं। बहुत सारे मैसेज मेरे पास भी आए इसके बारे में कि हमारी बहुत सी मुसलमान बच्चियां गैर मुस्लिम लड़कों के साथ जो है निकाह कर रही हैं, शादी कर रही हैं, ताल्लुकात हैं उनके, और ये बड़ी कसरत से हो रहा है, और जो है ये लड़कियाँ जा कर के निकल। मेरे भाइयों जब उनका निकाह हमारे यहाँ नहीं होगा, जब हम अपने उस लिस्ट से नीचे नहीं उतरेंगे, जब हम अपनी इन शर्तों के फ्रेम से नीचे नहीं उतरना चाहेंगे, और हम अपने यहां खुद इसकी कोशिश नहीं करेंगे कि जो भी लड़कियां शादी की उम्र की हो गई हैं उनकी शादी की हम फिक्र करें, उनके घर वाले भी और पूरे समाज, मुस्लिम समाज की जिम्मेदारी, सोसाइटी की जिम्मेदारी कि उनकी निकाह की, उनके निकाह की फिक्र करें, कोशिश करें। जब तक हम ये नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है कि जवानी है, और जवानी में जब ये औरतें इनके कदम भटकेंगे तो सिर्फ जिम्मेदारी उन पर नहीं आती, जिम्मेदारी मेरे भाइयों उन उलमा पर भी आती है, उन लीडरों पर भी आती है, समाज के उन ठेकेदारों पर भी आती है जो वावेला तो मचाते हैं, शोर तो मचाते हैं, लेकिन उसका हल क्या है उसके बारे में नहीं सोचते। करो जल्दी से, देखो हर घर में, हर सोसाइटी के अंदर मालूम ना होना चाहिए कि किस घर में लड़की है, किस घर में जो है लड़की अब बड़ी हो गई है, और उसके निकाह की फिक्र करनी चाहिए, उसका निकाह हमें कहीं कराना चाहिए। निकाह कराओ उसका, जल्दी जल्दी निकाह कराओ, देखो ये सारी जो है शिकायतें खत्म हो जाएंगी। ये जो है सिर्फ मैसेज डाल देने से, मैसेज को फॉरवर्ड कर देने से किसी मसले का कोई हल नहीं। मसले का हल चाहते हो तो समाज में देखो जाकर के कि इस सोसाइटी में, इस समाज में ये चीज हो क्यों रही है, और जो उसका हल है वो हल उनके सामने पेश करो। जाओ उनके घर वालों के पास और उनसे कहो कि हम इस लड़की का निकाह करा रहे हैं, हम रिश्ता लेकर के आ रहे हैं, फुला रिश्ता है, फुला लड़का है, हम उसके साथ जो है निकाह करा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि यहां सिर्फ लड़कियों का मसला है, लड़के भी रिश्ते तलाश कर रहे हैं, कहते हैं रिश्ता नहीं मिल रहा, मुनासिब लड़की नहीं मिल रही है,
लड़की के रिश्ते की तलाश है, कह रहे हैं कि कोई लड़का नहीं मिल रहा है मुनासिब। मेरे भाइयों, ऐसा बहुत से लड़के भी हैं, लड़कियां भी हैं, इसका मतलब कि क्योंकि लड़की वाले लड़के ढूंढ रहे हैं, लड़के वाले लड़की ढूंढ रहे हैं, लड़की भी है, लड़के भी हैं। अगर नहीं है कोई चीज तो मेरे भाइयों सिर्फ ये है कि हम इस्लाम की वो तालीमात नहीं चाहते जो इस्लाम ने हमको वो तालीमात दी है कि हमको सादगी के साथ सिर्फ जो है लड़के के अंदर, लड़की के अंदर अगर वो दीनदारी है, अगर उसके अंदर वो बाखलाक है, और बाखलाक होना इसलिए ज़रूरी होता है कि रिश्ते को निभाने के लिए अखलाक की ज़रूरत होती है, बगैर अखलाक के रिश्ते को निभा नहीं पाता आदमी, तो ये अगर चीज़ है निकाह कराओ, ऐसे मत छोड़ो बच्चों को बगैर निकाह के, और जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपने बच्चों को निकाह कराने की कोशिश करो। यही प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है और यही आपका तरीका भी है, यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका था। एक तो आपने कहा लोगों से वान के उलाया मामिन को, अल्लाह ताला ने कहा यह कुरान में इसका जिक्र है और हदीस में यह है कि इज़ा अताकुम मन तर्दौना दीनहु व खुलुकहु फज़व्वजु, और ये भी कहा कि या माशर शबाब मन इस्तता मिनकुम अल्बात फलयतज़व्वज, जवानों जिसके पास भी निकाह की इस्तात है वो निकाह कर ले, शादी कर ले, शादी में ताखीर मत करो। यही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है और यही आज के इस खुतबे का खुलासा है कि हमारे जो भी बच्चे और बच्चियां निकाह की उम्र को पहुंच चुके हैं उन सब का निकाह करने की जल्दी करें, जितनी जल्दी हो सके रिश्तों की तलाश करें और जितनी जल्दी उनका निकाह कर दें, ये सब के लिए खैर और भलाई है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला जिनके भी निकाह अभी नहीं हुए हैं और वो निकाह करने के लिए कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनकी इस कोशिश को कामयाब कर दे। जो भी जो है मुस्लिम जो है शादियां, जो भी शादियां होती हैं निकाह हैं, अल्लाह ताला उन शादियों को कामयाब बनाए और हर एक को खुशगवार इज़्दवाजी ज़िंदगी अल्लाह तबारक व ताला इनायत फरमाए। ये भी दुआ है अल्लाह ताला से कि ऐ इलाहुल आलमीन तो मुस्लिम बच्चियों की हिफाजत का अपनी तरफ से गैब से इंतज़ाम कर दे। आमीन। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मोमिनीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफ़ूर।